पंछी बने मस्त फिरू मस्त गगन में। चल उठा रे। ओए चंपक, एक गुड न्यूज़ है, आज कल्लू दारू पार्टी दे रहा। ओए चंपक के बच्चे, सब्जी खत्म हो गई, जल्दी लेके आओ। ओके। अभी वो कंजूस कल्लू किस खुशी में पार्टी दे रहा आज। ओए पिंटू यार, दारू पार्टी तो है ही, अगर ये मुर्गा हो जाए तो मज़ा ही आ जाएगी। चल इसको चुराते हैं। चलो आ जाओ पहले तुम लोग। अबे मैं अकेला कर लेता ये काम, तुम लोग बिना मतलब के आए। ओ मुझे भी उतार लो कोई। अरे दादा।